तेरा क्या मुझे बदलनी है दुनिया और तुम्हें बदलने हैं घर। करने से बातें हो जाती हैं ताजा, वो यादें कि कैसे करा मैंने शुरू था तब। कोई नहीं था मेरे साथ में रोने को, आईने में बैठा गुरु था बस। कहते थे लोग तेरे बस की नहीं था, मेरा दिल भी नादान था, मानता सच। पर कुछ नहीं ऐसा जो तू नहीं कर सकती, अब कहता है आईना कहते हैं बड़ी बातचीत इंडस्ट्री के लोगों से, पूरी पिक्चर बची है अभी प्रोमो देख। मेरे किस्से सुनोगे तो रो दोगे, लश्करी खुशी बकचोदी दोनों से भली बात थी। हमें रोका था बहुतों ने, परिवार कुछ मुझे तुम क्या ही रोकोगे। बिस्तर बना देंगे नोटों के, अगर मेहनत को पैसों से तोलोगे। संगीत को सब किया। अस्सलाम वालेकुम गाइस, अगर आपको ये मोबाइल चाहिए तो इमरान मोबाइल 6 रोड दुबई प्लाजा आ जाए। आपको ये मोबाइल मुनासिब कीमत पे मिल जाएगा, जिसकी 16 GB रैम है और 256 GB मेमोरी है और बहुत ही अच्छा कैमरा है इसका। आप आ जाए। कितनी दफा मैं गिरा, कितनी दफा मैं उठा, कितनी दफा खुदा ने मुझको दुआ में सुना। कभी नहीं रुका झुका नहीं, कभी नहीं मुड़ा बुड़ा मैं, कभी नहीं किसी के बारे कभी नहीं बोला बुरा मैं। डैम मेरी आंखों पे पट्टी बाल, मुझे देखना नहीं है करूँ अब की बात। हम दोनों बनाने चले गए लेगेसी एक बीट पे।